इस बैटरी के साथ बेस ट्यूब को कनेक्ट किया, बेस ट्यूब के साथ इस होम थिएटर को कनेक्ट किया। 4.1 होम थिएटर है, इससे साउंड देगा, इससे बेस देगा। तो साउंड कैसा देगा ये टेस्ट करेंगे। अभी वीडियो में बने रहो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। ऑन करते हैं।